तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एसएससी एस्पिरेंट में। आज हम बात करेंगे भाई टाइपिंग की बात है तो कीबोर्ड नया ले आए क्योंकि तोड़ दिया पटक पटक के। एक साल से ज्यादा वैलिड रहा नहीं क्योंकि शुरुआती दौर था भाई, 1 घंटा करना था एक्सरसाइज, कर दिया इसके साथ। लेट्स सी नया जो आया है हमारे पास। तो ये हमारा पुराना है तो हम नया निकाल लेते हैं। तो ये आपका मैनुअल वगैरह होता है, आप पढ़ लेना बेसिकली। इसमें गाइडलाइन वगैरह होती है और हमेशा कीबोर्ड को टॉवल से ढक के रखो तो बेसिकली उससे खराब नहीं होगा आपका। तो मैं इसको अनबॉक्सिंग कर देता हूँ। अनबॉक्सिंग तो कर ही चुका था, फिर भी लेट्स सी। तो मैंने दूसरा भी जो मंगाया है मखमल है। टाइपिंग करने में देखने का मजा अलग है। देखिए सफाई होनी चाहिए और ये थोड़ा हार्ड प्रेसिंग है। हाँ आई थिंक हार्ड प्रेसिंग अगर मैं इसका देखूं ठीक है। आई वॉन्ट टू से तो दोस्तों देखो चेक करना। कई लोग कहते हैं कि हमें टाइपिंग कैसे करनी चाहिए। अरे एक बात बताओ भाई, आप जब फिजिकल की तैयारी करते हैं तो आप 6 मिनट की तैयारी करते हैं क्या? अगर 6 मिनट की दौड़ मारनी है तो सिर्फ 6 मिनट का ही काम करते हैं क्या? आप स्ट्रगल करते हैं, 5:30 तक लाते हैं। तो वो स्ट्रगल आपको यहां भी लाना पड़ेगा ना मेरे भाई, ऐसे काम नहीं चलेगा। आप सोच के जाते हो एग्जाम सेंटर में आपको आसान मिल जाए। देखिए कई लोग कहते हैं कि भगवान हमें किस्मत दे दे कि हमें इजी मिल जाए, मगर आप ये नहीं चाहते कि हम हार्ड प्रिपेयर करके आए। तो हमारे पास कई सारे कीबोर्ड होते हैं, 3 टाइप के होते हैं। एक मीडियम होता है, एक हार्ड होता है, एक इजी होता है। इजी बहुत इजी होता है, ये इजी नहीं है। मैंने जो एचपी का मंगाया है इस पे कुछ लिखा है कीबोर्ड 100। तो बेसिकली इस पे जो एमआरपी है वो 799 है और सस्ता पड़ा होगा। अमेजोन से मंगाया, मैंने नहीं मंगाया, मेरे ब्रदर ने मंगाया है। तो पुराना वाला खराब हो गया। 1 साल मैंने बहुत यूज करा। 1 घंटा यूज करने के बाद 55 वर्ड पर मिनट की स्पीड आ रही है। 55 वर्ड। बैक स्पेस नहीं लेना। बैक स्पेस मेरा कहीं चला गया था 150 पार। 10 है सिर्फ 10। पूरे 10 मिनट के वीडियो में 10 मिनट के टाइपिंग में सिर्फ 10 बैक स्पेस होते हैं और 20 मिनट में 20। अगर इतना आ जाए तो आप अपने आप को श्योर हो जाओ कि आप स्ट्रगल कर रहे हो। आपका जो प्रिपरेशन है वो बढ़िया है। आपको कई लोग पूछते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। देखिए मैंने आपको वही चीज कहा है कि चीजें आपको बेटर बनाती हैं। आपको अपने हिसाब से नहीं चलना। आपको एक चीज का रूल फॉलो करना है कि आपको कंडीशन कैसी भी हो, एक्सरसाइज करनी आनी चाहिए, टाइपिंग करनी आनी चाहिए। तो आपको लगता है कि ऑनलाइन वेबसाइट मैंने बताई है उससे काम चल जाएगा। देखिए ऑनलाइन वेबसाइट तो आपको एक प्लेटफॉर्म देती है कि आप उसमें चेक करते हैं। आप बिगिनर हैं तो आप ट्राई करते हैं, सीखते हैं चीजों को। मगर आप न्यूज़पेपर लेके बैठे उसे टाइप करें। न्यूज़पेपर लेके बैठ के टाइप करना सबसे हार्ड माना जाता है। मैंने भी सोचा भाई, कई लोगों ने मुझे सजेस्ट किया कि ऐसा क्यों, कि भाई न्यूज़पेपर क्यों टाइप। देखिए आपको प्रिपेयर होना है भाई। आप फिजिकल की जब तैयारी करते हैं, देखो मैं कोरिलेट फिजिकल से इसलिए कर रहा हूं क्योंकि फिजिकल भी एक ऐसा चीज है जिसे तैयारी के साथ किया जा सकता है और इसको भी तैयारी के साथ किया जा सकता है। आप वहां डिले करोगे तो यहां भी डिले करोगे। उंगली वहां स्टेप, यहाँ उंगली। अगर आपका वहां स्टेप धीरे चला गया, कैसे करते हो आप फिजिकल? स्टार्टिंग धीरे करते हो ना कि आपकी पकड़ बने और बाद में फास्ट हो जाता है। तो वही चीज आपको मेंटेन करके चलनी है। तो कीबोर्ड तो देखिए यूज करके यूज एंड थ्रो। फर्स्ट टाइम खराब होता ही है, फर्स्ट टाइम सबका खराब होता है। ऐसे ऐसे बजाते रहोगे, यार क्यों नहीं बज रहा, ऐसे ऐसे पियानो की तरह बजाओगे, खराब होगा। मैंने तो पियानो की तरह बजाया है तो खराब होना ही है। तो कोई नहीं, अब ये आ गया, ये पेशेंस के लिए है। ये हमारा जो काम हो रहा है, हमारी जो वीडियो बन रही है उसमें भी काम आएगी। तो ये पेशेंस के साथ हो गया, पता ना इसकी वैल्यू ज्यादा है। तो ये चीज आपको मेंटेन करके चलनी है। तो आपको अगर नहीं मिलता तो आप मीडियम लें भाई। लक वाली बात, अगर आपको हार्ड मिल गया मगर आपके 2 कंडीशन तो बची गई। अगर आपको मीडियम मिलता है एग्जाम में और इजी मिलता है, आप दोनों में टैकल करते हो। हार्ड मिलेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको प्रेसिंग करना आना चाहिए। मेन चीज है आपकी प्रेसिंग। एग्जाम में 35 की स्पीड चाहिए, सिर्फ 35। यहां 55 की हो रही है। 2019 का क्वालिफायर CHSL, अभी 20 का आएगा, 20 का भी देंगे मगर डीवी नहीं देंगे। डीवी से हमें कोई मतलब नहीं है क्योंकि हमारा स्टेज अलग है। तो आप सबके लिए गाइडेंस तो मैं दे ही सकता हूं कि क्योंकि मैंने जो क्लियर करा है वो 2019 वाला, वो बहुत हार्ड कंडीशन में क्लियर करा है। आप कहोगे हार्ड कंडीशन कैसे? भाई देखिए आप सरकारी सोच के जाते हो कि वहां कीबोर्ड मिलेगा तो धम धम करोगे और खराब कर दोगे।
देखिए हर चीज की वैल्यू होती है, तो मेंटेन करके चलना होता है डेकोरम। उसकी तार मुड़ी हुई थी और वो ढंग से लग नहीं रही थी, बहुत ज्यादा टाइट थी और सर्दी का सीजन भी था। तो मैंने उस तार को एडजस्ट करके जैसे भी रखा, मैंने प्रेस किया। कीबोर्ड थोड़ा मेरा हिल भी रहा था, फिर भी मैंने क्वालिफाई किया। ये होता है टफ कंडीशन में आप क्वालिफाई कर रहे हो। और एक होता है बिल्कुल सब सारी फैसिलिटी मिल गई आपको, आप फिर भी क्लियर नहीं करते। आपको हार्ड कंडीशन के लिए तैयार होना चाहिए। तो मैं तो यही कहूंगा कि आपको मीडियम साइज का लेना है। तो मैंने ये HP का लिया है कीबोर्ड 100, और ये 799 का MRP है इसका, तो आप देख सकते हो। बाकी आपको लिंक में हम जो हमारे डिस्क्रिप्शन लिंक है उसमें हम मेंशन कर देंगे आपको कौन सा खरीदना है। धन्यवाद दोस्तों।